ये I-20 है, इसका साइलेंसर टूट गया है। हम इसको रिपेयरिंग करेंगे। वेल्डिंग ना करके शॉर्ट काम से हम ये गाड़ी का साइलेंसर अच्छे से एमसील लगा के इसको उसके बाद प्लेन सीट लगा के उसको करेंगे। ये बहुत दूर से आया है, मैं एक बार करके दिया था, 1 साल से बहुत दूर जाएगा दीमापुर वो बोला से आया है मेरे पास। मैं एक बार करके दिया था उसको।